दोस्तों ये है ब्लैक होल। हम सबको पता है कि ब्लैक होल अंतरिक्ष का वो दानव है जो अपने में एक पार्टिकल तक को समा लेता है। और दोस्तों पार्टिकल तो दूर की बात है, ब्लैक होल अपने में लाइट तक को समा लेता है और उसमें से वापस आना नामुमकिन है। दोस्तों रिसेंटली नासा ने ब्लैक होल का साउंड, जी हाँ साउंड कैसे होता है, ये इंटरनेट पर अपलोड करा है। तो आइए सुनते हैं आखिर ब्लैक होल की आवाज होती कैसे है। दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर।